सभी स्टूडेंट जो डब्ल्यूपीएससी क्लर्क सी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, अब उनका ये क्लियर कर दिया गया कि अब टाइपिंग टेस्ट जो है आपका 26 मार्च और 27 मार्च को क्लियर है कि मल्टीपल शिफ्ट में आपके टेस्ट होंगे। और डब्ल्यूपीएससी ने ये भी क्लियर कर दिया है कि बस कुछ ही दिनों में वो एक लिंक भी देंगे जहाँ पर कि आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं कि कैसा टेस्ट वहाँ पर होगा। तो आपको क्या है कि अब कोई कन्फ्यूजन नहीं रखना है और अपनी तैयारी को पूरी बढ़िया तरीके से कीजिए, क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट होगा। इसमें क्या है कि इवैल्यूएशन भी होंगे और जनरल इंस्ट्रक्शन और गाइडलाइंस आपको सारे मिलेंगे। और जो टाइपिंग प्रैक्टिस भी अगर है, जो डब्ल्यूपीएससी कैसा टेस्ट लेगा वो अपने साइट पर वो मेंटेन करने वाले हैं। तो आप क्या है कि बस अपने आप लगे रहिए और जो वो लिंक देंगे, जैसा उनका इंफॉर्मेशन होगा, जो इंटरफेस होगा, वो हमारे आरकेसी पे आपको मौजूद होगा और मिलेगा। ठीक है। और अभी हम लोग डिस्कस करेंगे जो आज का टेस्ट का रिजल्ट हुआ, हम लोगों ने लिया है, उसका रिजल्ट का डिस्कस हम लोग इस वीडियो में करेंगे कि जो हमारा डब्ल्यूपीएससी टाइपिंग टेस्ट में क्या स्पीड और क्या एक्यूरेसी मेंटेन करना है और अपना कैसा परफॉर्मेंस रखना है, उसके लिए मैंने ये वीडियो तैयार किया है। और जो स्टूडेंट आज टेस्ट दिए हैं वो अपना वीडियो यहाँ पर देखें। आपके टेस्ट का एनालिसिस इस वीडियो में किया गया है कि आपको और कैसा परफॉर्मेंस करना चाहिए। ठीक है, तो लीजिए, अब आपका यहाँ पे आपका रिजल्ट शो करना स्टार्ट हो रहा है। धन्यवाद। करते हैं और टेस्ट देते हैं। टेस्ट देने के दौरान जो उनको स्टॉक्स मिलते हैं, वर्ड मिलते हैं, उसका एक्यूरेसी के आधार पर रिजल्ट तैयार किया जाता है। तो सबसे पहले जो हम लोगों ने आज टेस्ट लिया है उसका मैं रिजल्ट का यहाँ पे एनालिसिस कर रहा हूँ कि कौन कौन से स्टूडेंट जो टेस्ट दिए हैं उनका कैसा परफॉर्मेंस रहा है। क्योंकि टेस्ट तो मैं पर डे करीब 8 से 10 का दे रहा हूँ, तो जो लोग जितना मेहनत करेंगे उनका उतना बढ़िया टाइपिंग टेस्ट होगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट का रिजल्ट का। जो आज हम लोग 24/2/2022 को टेस्ट लिए हैं, उसमें एक है अजय दत्ता, ये वेस्ट बंगाल से ही हैं, जो कि 1500 स्टॉक उन्होंने मारा है और उनका आज बेस्ट एक्यूरेसी भी रहा है। उन्होंने एक टेस्ट में 0 एरर किया है, जो कि 100% एक्यूरेसी हुआ। और कुछ टेस्ट में उनका 2 एरर है, 3 एरर है, 4 एरर है, 5 एरर है, 6 एरर है, 8 भी एरर है और 19 एरर है। तो 20 एरर भी है, 21 एरर है, 23 एरर है, 27 एरर भी है, 28 एरर भी है। तो थोड़ा सा ये देखना है अजय दत्ता कि आप लोग टाइपिंग टेस्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो जिस आदमी का एरर 0, 2, 3, 4, 5 रहेगा, उनका अगर 23 एरर और 24 एरर आ रहा है या 28 एरर आ रहा है, तो आई थिंक कि आपका टाइपिंग गड़बड़ है। ठीक है, क्योंकि एक स्टूडेंट जिसका 100% एक्यूरेसी होगा उसका 28 का स्पीड नहीं आ सकता है। तो आप इस चीज़ को केयर कीजिए और ध्यान दीजिए। और मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अपने आईडी को एक दो स्टूडेंट को या अपने कलीग में दिए हुए हैं, जिसके चलते ये मैं देख रहा हूँ। ठीक है, तो इससे क्या होगा कि आपका परफॉर्मेंस आप खुद को फील नहीं कर सकते कि आपका कैसा जा रहा है, क्योंकि आपके आईडी पे अगर कोई और मार रहा होगा तो उसका टेस्ट भी आप ही के नाम पे आएगा और आप अपने आप को एनालिसिस नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए अगर हो सके तो आप अपने आईडी से खुद को ही टेस्ट दें। ठीक है, उसके बाद है ये अनिमेश पाल, इन्होंने 2 टेस्ट दिया है, 2-3 टेस्ट इनका भी है। 4 एरर है, 5 एरर है, 6 एरर है, 7 एरर है और 26 एरर भी है। तो हर कोई का जो एरर का कैपेसिटी है वो फ्लक्चुएट कर रहा है। तो एरर जो है, अगर आपका टाइपिंग अच्छा है तो आप प्रयास कीजिए कि 0 to 5 एरर में लाइए। हर दिन जो भी टेस्ट देते हैं उसको 0 to 5। ठीक है अनिमेश। उसके बाद हैं आपको एटेनु सरकार, ये जो हैं वेस्ट बंगाल से ही हैं, इनका भी 4 एरर है, 5 एरर है और 22 एरर भी है और 29 एरर भी है। तो हो सकता है कि कोई जो पैसेज हो वो बहुत हार्ड मिला हो, जिसमें कि एरर बहुतों का ज़्यादा आ रहा है। तो इसको केयर करना है और अपना टाइपिंग का परफॉर्मेंस को और बढ़िया करना है कि आपका एरर कम से कम हो, क्योंकि स्पीड तो आपको जो डब्ल्यूपीएससी को जो 20 वर्ड पर मिनट का चाहिए उससे आपका कहीं ज़्यादा है। पर एक्यूरेसी पे ध्यान देना है कि जिस स्टूडेंट का 4 और 5 एरर होगा उन्हें 22 और 29 एरर अगर आ रहा है तो ये गड़बड़ बात है। अब आइए, ये हैं अभिषेक कुमार, ये भी वेस्ट बंगाल से हैं, इनका 12 एरर है, 13 एरर है, 45 एरर है और 49 एरर है। तो देखिए अभिषेक, आप क्या बॉर्डर लाइन पे हैं। अगर आपके साथ ये अगर ये 45 एरर और 49 एरर आ रहा है, आप देखिए आप बॉर्डर लाइन पे हैं भी और देखिए यहाँ ले भी आए हैं। आप डब्ल्यूपीएससी क्लर्क को मोड ट्राई में चले गए कि आपका इतना ज़्यादा गलती हो गया कि आपका स्पीड जो है 18.9 और 16.4 हो गया। तो अगर ऐसा परफॉर्मेंस रहा तो आप टाइपिंग में फेल कर जाएंगे। तो आपको केयर करना है कि आपका स्पीड हमेशा 20 से ऊपर हो। 20 वर्ड पर मिनट आपका ग्रीवांस है डब्ल्यूपीएससी का, तो उससे कम नहीं होना चाहिए। ठीक है अभिषेक, इस चीज़ पर एकदम केयर करना है।
अब ये बी दास फ्रॉम वेस्ट बंगाल, इनका टाइपिंग में 3 ईरर है, 27 ईरर है, फिर 46 भी है, 61 भी है। तो ये जो चीज़ है कि आपका अगर 3 ईरर है तो 27 ईरर और 46 ईरर आ रहा है तो फिर गड़बड़ बात है, क्योंकि इतना ज़्यादा ईरर का अगर गैप होगा तो आप मोड ट्राई में चले जाएंगे, और मोड ट्राई में अगर जाते हैं तो आपका टाइपिंग में आप फेल कर जाएंगे। तो इस चीज़ को विदास थोड़ा सा केयर कीजिए और अपने एक्यूरेसी पे ध्यान दीजिए, ठीक है। आपको एक्यूरेसी बहुत मायने रखता है कि आप इतना, कहीं पे 3 ईरर है और कहीं पे 46 ईरर है, बहुत बड़ी बात है। इसलिए अपनी टाइपिंग पे केयर करिए और अपना एक्यूरेसी को सुधारिए। अब है ये चीतेन तमांग, ये फ्रॉम वेस्ट बंगाल ये भी हैं, और इन्होंने 8 ईरर किया है, एक ही टेस्ट दिया है, पर ठीक है, बढ़िया है, एक टेस्ट 8 ईरर। पर प्रयास कीजिए और ज़्यादा मेहनत कीजिए चीतेन तमांग, ठीक है। देवाशीष दास फ्रॉम वेस्ट बंगाल, इनका 31 ईरर है, 43 ईरर है। देखिए 43 है, 31 है, आप पास कर जाएंगे, पर इतना ज़्यादा ईरर का वेरिएशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। ठीक है, मैं स्टॉक ज़्यादा दे रहा हूँ, आपको स्टॉक भी वहाँ पे कम आएगा, और अब डेट जब अनाउंस हो गया है तो मैं अब प्रयास करूँगा कि आपका जो 20 वर्ड पर मिनट का है उसके हिसाब से पैसेज आपको मिले, ठीक है। इसलिए थोड़ा सा और पैसेज को मैं बढ़िया बनाऊँगा कि आपका टाइपिंग रिजल्ट और अच्छा हो सके, ठीक है। देवाशीष दास, थोड़ा सा मेहनत कीजिए और अपने एरर को कंट्रोल कीजिए। एरर बहुत ही मायने रखता है टाइपिंग टेस्ट में, ठीक है। अब ये दीपिता दास फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 3 ईरर है, तो 3 ईरर है और आपने एक ही टेस्ट दिया है, तो प्रयास कीजिए और ज़्यादा टेस्ट देने का, ठीक है, क्योंकि कोशिश जितना ज़्यादा आप कीजिएगा उतना आपके लिए बढ़िया होगा, ठीक है। आगे से इससे केयर कीजिएगा। अब ये हैं जो लोग फ्री वाले टेस्ट देते हैं, जो कि मैंने अपने लिंक पर दिया हुआ है फ्री टेस्ट देने के लिए, वो सभी का टाइपिंग टेस्ट का यहाँ पे लिंक पे वो टेस्ट दे रहे हैं, और अच्छा मानतुस नाम है, रामशीष बंधु नाम है, सोमंतो नाम है, सर्वो है, अजय बदन है, ये सब का क्या है कि एरर अच्छा है, एरर ये कम करके टाइप कर रहे हैं, तो ठीक है, बढ़िया। फ्री लिंक आप लोग ट्राई करते हैं। और सुभाषिष देवकी, ठीक है, तो एरर पे कंट्रोल करने का है। अब ये गोविंदा सरदार फ्रॉम वेस्ट बंगाल, आपका 8 ईरर है, फिर 21 ईरर है, 31 ईरर है, 140 भी है। तो 140 है, मे बी आपने उस टेस्ट को स्किप किया हो या कुछ प्रॉब्लम हुआ होगा, इसके चलते आपका 140 ईरर का है। तो आपको ये ध्यान देना है कि आपका ईरर 8, 21, 31 है, तो ईरर को कंट्रोल करके 0 to 10 में लाइए, मैक्सिमम 10, उससे ज़्यादा ईरर नहीं होना चाहिए। ये है इंद्रानी फ्रॉम वेस्ट बंगाल, ये 5 ईरर है, 6 ईरर है, 9 ईरर है, 14 ईरर है। तो ठीक है, आपका टाइपिंग अच्छा है और बढ़िया है, ईरर पे कंट्रोल है, और इसी प्रकार से अगर आप टाइपिंग टेस्ट करते हैं तो मे बी आपका रिजल्ट अच्छा होगा भी। अब ये हैं कलमनी दत्ता, कल्याण मोहिनी दत्ता का 3 ईरर, 4 ईरर, 5 ईरर, 7 ईरर, 9 ईरर, 16 ईरर। तो क्या है कि मिला के आपका टाइपिंग स्पीड भी अच्छा है और ईरर पे भी आपका कंट्रोल है। तो ये जो 16 ईरर हुआ है, इस टेस्ट को थोड़ा सा ध्यान दे के मारना है। प्रयास कीजिए हर कोई लोग कि 0 to 5, अगर उससे ज़्यादा का ईरर चलता है तो 5 to 10, इसमें अपने आप को लाइए, तो क्या है कि एक्यूरेसी से आपका अच्छा होगा। अब ये है लीतन साहब फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 5 ईरर, 6 ईरर, 9 ईरर, 12 ईरर। तो लीतन साहब, आपको स्पीड भी बहुत अच्छा है और एक्यूरेसी भी बढ़िया है, ठीक है। इसी प्रकार से टेस्ट को दीजिए और अपना परफॉर्मेंस और अच्छा कीजिए। ये है मेमुनार फ्रॉम वेस्ट बंगाल, मेमुनार, आपका जो है ना एक्यूरेसी बहुत बढ़िया है। आपने आज टुडे बेस्ट में आपका नाम है, क्योंकि आपने 0 ईरर किया है, तो 0 ईरर करना बहुत बड़ी बात है, और मैं आपके टाइपिंग से बहुत प्रसन्न भी हूँ, हैप्पी है कि आपका टाइपिंग बहुत अच्छा है। आपका देखिए 0 ईरर, 2 ईरर, 3 ईरर, 5 ईरर, यही मैं सबको बोलता हूँ कि जिनका अगर एक्यूरेसी 100% है तो उनका ईरर का रेशियो 5 से ऊपर नहीं जाना चाहिए, जैसा कि मैं अभी ये वेबिनार का दिखा रहा हूँ, इनका बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा आपका टाइपिंग है, बहुत बढ़िया। अब है ये एमडी आलमगीर, इनका 3 ईरर, 16 ईरर, 19 ईरर, 25 ईरर, 29, 32। तो क्या है कि ईरर का आपका जो है ना एमडी आलमगीर, आपका ईरर का जैसे ये रेशियो है, कुछ कुछ में कहीं कहीं बहुत ज़्यादा है, तो आपको ये ध्यान देना है और अपने ईरर को कंट्रोल करना है, क्योंकि आप में वो क्षमता है। जो आदमी 16 ईरर से भी नीचे 3 ईरर कर रहा है, उनका 29 ईरर, 32 ईरर नहीं होना चाहिए। तो आप अपने आप को तैयार कीजिए और अपना बेस्ट दीजिए कि आपका टाइपिंग और अच्छा जा सके। अब है ये है मोफिजुल मलिक, ये भी वेस्ट बंगाल से हैं, इनका 55 ईरर है
और अभी क्या है कि हो सकता है कि स्टार्टिंग होगा तो स्टार्टिंग में किसी को भी समस्या होती है टाइपिंग करने की, इससे आपका थोड़ा सा देख रहा हूँ कि आपका एरर बहुत ज़्यादा है। और प्रयास कीजिए कि कल के टेस्ट जब हो तो उसमें आपका और अच्छा आ सके, ठीक है। यह है एवर मोसरा सोमरा फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 13 ईयर, ठीक है। 13 ईयर है तो ठीक है, कंट्रोल है आपका, पर टेस्ट और दीजिए। वन टेस्ट से आपका काम नहीं चलेगा, टेस्ट का क्वांटिटी बढ़ाइए। जब मैं आपको टेस्ट उपलब्ध करवा रहा हूँ 8 से 10 के बीच में, तो आपका टाइपिंग परफॉर्मेंस भी कम से कम 8 से 10 के बीच में, नहीं तो कम से कम 5 टेस्ट में तो ज़रूर आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद है ये मिर्मन देवनाथ, आपका 6 ईरर है, 14 ईरर है, ठीक है। तो ईरर का एक्यूरेसी आपका ठीक है, स्टॉक भी आप टच कर रहे हैं 1500 के लगभग, अच्छा है। और प्रयास कीजिए और अपना एक्यूरेसी और सुधारिए। 0 to 5 में ईरर चाहिए आपका। नासिरा खातून फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 44 ईरर, 51 ईरर, 54 ईरर, 63, 64, 69। तो ईरर का जो ये रेशियो है नासिरा खातून, थोड़ा सा आपको और बढ़िया करना पड़ेगा, क्योंकि आपका ईरर बहुत ज़्यादा है, जिसके चलते आप WPSC किसी टेस्ट में पास भी हैं और किसी में आप फेल भी हैं। तो प्रयास ये करना है कि हर टेस्ट में आपका परफॉर्मेंस अच्छा हो, ठीक है। अब आइए, ये है आपका पार्थ बीके। पार्थ बीके आपका 10 ईरर है और 12 ईरर है, 1492 स्टॉक है, 1464 स्टॉक है, ठीक है। टाइपिंग आपका अच्छा है, प्रयास कीजिए और बढ़िया करने का, ठीक है। अब ये प्रदीप नास्कार फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 2 ईरर, 4 ईरर, 5 ईरर, 6 ईरर, 14 ईरर। अब देखिए, जिस स्टूडेंट का अगर 2, 4, 5, 6 ईरर है तो उनका जो ये परफॉर्मेंस है कि अगर वो 41 और 33 ईरर ला रहे हैं तो ये फिर दिक्कत है। आपका परफॉर्मेंस आपको 0 to 5 में लाना चाहिए। 0 to अगर 5 में नहीं आ रहा तो 5 to 10, उससे मैक्सिमम ईरर पे नहीं जाना है। प्रयास कीजिए अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देने का, ठीक है। प्रदीप नस्कर, अब ये हैं प्रदीप साहब फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 3 ईरर, 5 ईरर, 21 नहीं, 3 ईरर और 5 ईरर है आपका। आपने 2 टेस्ट आज दिया है और परफॉर्मेंस भी आपका बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार से और टेस्ट दीजिए, प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, ठीक है। ये है रैक फ्रॉम वेस्ट बंगाल, इनका 21 ईरर है, 31 ईरर है। तो देखिए 21, 31 है तो आप पास कर सकते हैं, क्योंकि आपने स्टॉक ज़्यादा मारा है। पर कहीं कहीं पे आपका क्या है, 202 ईरर है, यानी कि आप टाइप करते करते टाइप को स्किप कर गए, तो ये इतना ज़्यादा ईरर आ गया। तो इसको ध्यान देना है और टाइपिंग करने के दौरान माइंड कंसंट्रेट करके टाइप को देंगे, ठीक है। ये है समीरुल इस्लाम फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 37 ईरर, 63 ईरर। तो देखिए इतना बड़ा जो गैप चल रहा है, इस ढंग से अगर आप करते हैं तो आपके बॉर्डर लाइन पे हैं, किसी भी समय आप फेल कर सकते हैं। तो अपने एक्यूरेसी और टाइपिंग को सुधारिए और बेटर कीजिए। यह है सरदार जॉय फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 2 ईरर, 5 ईरर, 13 ईरर, 14 ईरर, 16 ईरर। देखिए सरदार जॉय आपका क्या है, 13, 14, 16 ईरर तक चलेगा, पर ये 56 ईरर है। तो जैसे 56 ईरर हुआ तो यू आर फेल, क्योंकि आपका यहाँ स्टॉक कम हो गया तो ईरर ज़्यादा हो गया। स्टॉक ईरर का ये वेरिएशन अगर करेगा तो फिर ऐसे में टाइपिंग आपका गड़बड़ हो सकता है। ये हैं सियानी मित्रा फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 3 ईरर, 8 ईरर, 13 ईरर, 22 ईरर, 25 ईरर। तो इस ढंग से अगर आपका परफॉर्मेंस है तो आप पास कर सकते हैं। ये आपका एक ईयर एक टाइपिंग का है, जो कि आपने लगता कि टाइपिंग किया और टेस्ट को आपने स्किप कर दिया, ठीक है। तो थोड़ा सा इस पर ध्यान दीजिए। अब है ये शिवानी साहब फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 4 ईरर। तो एक टेस्ट है, और मेहनत कीजिए और ट्राई कीजिए, प्रयास कीजिए अच्छा करने का। शोभुक विश्वास, 25 ईरर, 25 ईरर है और आप एक टेस्ट दे रहे हैं तो ये अच्छी बात नहीं है, आपको और मेहनत करना होगा, ठीक है। मेहनत करने में कमी मत कीजिए, क्योंकि अब आपका टाइपिंग का समय आ गया है, डेट भी अनाउंस हो चुका है, इसलिए इसमें किसी भी तरह का कोताही नहीं करने का है, ओके। सोमन कर्मकार फ्रॉम वेस्ट बंगाल, 1 ईरर, 3 ईरर। अब आप ये देखिए कि जिस आदमी का 1 ईरर और 3 ईरर होगा उसका 85 ईरर कैसे हो गया, आखिर ये इतना बड़ा मिस्टेक क्यों है, इसको केयर कीजिए। स्वामी कर्मकार, इस चीज़ को केयर करना होगा, इतना ज़्यादा ईरर नहीं होना है, मैक्सिमम 10 ईरर तक चलिए। जिस स्टूडेंट का 1 ईरर होगा उसका 55 ईरर नहीं हो सकता है, आगे से ध्यान दीजिएगा। ये है सौरभ डे, 0 ईरर, बेस्ट एक्यूरेसी है आज का आपका, और परफॉर्मेंस भी आपका बहुत अच्छा है, इसलिए प्रयास कीजिए, ऐसे ही कंटिन्यूस टेस्ट दीजिए और अपना परफॉर्मेंस बनाए रखिए। बहुत बढ़िया है, 3 टेस्ट दिए हैं, टेस्ट की संख्या को और बढ़ाइए, ओके, बहुत अच्छा। ये है सनी कुमार, इनका भी टाइपिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छा होता है और ये पर डे 0 ईरर पे आते हैं, एक्यूरेसी भी अच्छा होता है।
पर ये देखिए सनी आपका किसी में 0 एरर है और किसी में 43 एरर है। तो ये जो वाइस वर्सा चेंजिंग है कि आपका 0, 1 और 43 बहुत बड़ा बात है, आगे से केयर करना है और एरर को कंट्रोल करना है। ठीक है सनी। अब ये सैयद मिनाजुर रहमान, ये 41 एरर है, 48 एरर है। जितना स्पीड आपको चाहिए वहाँ पे उससे ज़्यादा है, पर इतना ज़्यादा एरर होना अच्छा बात नहीं है। अगर एरर ज़्यादा होगा तो आप WPSC क्लर्कशिप मोड ट्राई में चले जाएंगे। मोड ट्राई में जाते हैं तो आपका क्या है कि आप पास भी कर सकते हैं, फेल भी कर सकते हैं। ये तो एज पर वहाँ पैसेज जो मिलेगा उसके हिसाब से आपका काम होगा। तो इसको आगे से ध्यान देना है और अपना बेस्ट एक्यूरेसी बनाइए। ठीक है। ये है अब तिथि पॉल, ये 3 एरर 5 एरर बहुत बढ़िया है। तिथि पॉल 6 एरर 35 एरर। तो कोई एक पैसेज है आज का जिसमें कि बहुत ही हार्ड पैसेज था, जहाँ पर कि किसी एक टेस्ट में हर किसी का गड़बड़ हुआ है। तो ऐसा ध्यान देना है कि आपको अपनी एक्यूरेसी और अपना परफॉर्मेंस जो है, जिनका भी एक बार 0 एरर आ रहा है तो उनका एरर मैक्सिमम 10 तक जाए, उससे ऊपर नहीं। मैंने यहाँ पे क्लियर भी किया है कि बेस्ट स्टूडेंट वो होंगे जिनका 0 एरर होगा। ठीक है। गुड स्टूडेंट वो होंगे जो बिलो 5 एरर पे होंगे। तो 5 एरर के नीचे जो हैं या 5 एरर के इक्विवेलेंट है तो उनमें कलर ग्रीन का आता है और ये उनका परफॉर्मेंस दिखाता है। तो आगे से ध्यान देना है। और ये जो हमारा साइट है आपको rkcnawaz.online, जहाँ पर कि आपको मैं परफॉर्मेंस दिखाता हूँ, स्टूडेंट को जो है ना माइंड बूस्टअप करवाता हूँ कि आप जो परफॉर्मेंस करते हैं आपका बेस्ट परफॉर्मेंस हमारे साइट पे शो करता है। ये मैं दिखाता हूँ कि यहाँ पे पूरे ऑल इंडिया में जो भी लोग टेस्ट दे रहे हैं, उसमें जितने भी लोग टेस्ट देते हैं उनका यहाँ पे नाम आता है, उनका यहाँ पे एड्रेस आता है, उनका स्टॉक आता है, उनका एरर आता है। ये सब सारे लोग जो भी हैं ये सारे बेस्ट एक्यूरेसी देने वाले स्टूडेंट हैं। पहले हमारे साइट पे 2, 4, 5 स्टूडेंट आते थे। अभी क्या है कि स्टूडेंट की संख्या इतना ज़्यादा हो चुका है कि टाइपिंग करने का परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है और अभी बहुत लोग ट्राई कर रहे हैं। अभी हमारे साइट पे लगभग 1 लाख से 1,14,288 स्टूडेंट टाइपिंग कर रहे हैं और अपना परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और अब मेरा प्रयास रहता है कि जो लाइव टेस्ट में आते हैं उनको मैं सपोर्ट अच्छा करूं और बढ़िया करूं। मेरा एक लिंक और भी है फिक्स टेस्ट का, जहां पर कि स्टूडेंट का मैं कोई एनालिसिस टाइपिंग टेस्ट का कुछ नहीं, बस उनको आईडी दिया वो अपना करते हैं। तो जो भी लोग लाइव टेस्ट दे रहे हैं उनका एनालिसिस करके उनको बताता हूं कि आप कैसा मेहनत कीजिए। तो ये जो मेहनत का आपका फल है कि 0 एरर लाने के लिए बहुत बड़ी बात है एक्यूरेसी 100%। ठीक है। तो अगर किसी भी तरह का आपको कोई समस्या होगा तो आप निसंकोच हमसे संपर्क करेंगे, हम आपको पूर्ण हेल्प करेंगे। और हमारे पास हर दिन टेस्ट होता है, एवरीडे लाइव टेस्ट मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम में हो रहे हैं और पर डे लगभग 8 to 10 टेस्ट आपको अवेलेबल हो रहा है। तो अब समय कम है, अपने समय को 1 मंथ आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आपके WPSC क्लर्कशिप टाइपिंग टेस्ट के लिए 1 मंथ, ओनली 1 मंथ। ओके। तो आगे से ध्यान देना है और अपना टाइपिंग का परफॉर्मेंस अच्छा करना है। जिनका भी 0 एरर आता है, जिनका भी 0 to 5 आता है बहुत बढ़िया है। जिनका 5 to 10 आता है वो प्रयास कीजिए 0 to 5 में आने का। जिनका 10 से ऊपर आता है वो लोग प्रयास कीजिए कि 15 ईयर तक अपने आप को कंट्रोल कीजिए। ठीक है। कोई भी समस्या होगा हमारा नंबर साइट पे दिया हुआ है, मेरे को आप व्हाट्सएप पर कॉन्टेक्ट कीजिए, अपना कोई भी क्वेरी लिखिए, मैं आपको रिप्लाई दूंगा, आपको सपोर्ट करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर हमारा वीडियो और हमारा कंटेंट आपको अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, जिससे कि आपके और भी भाई लोग जो भी हैं जो WPSC का टेस्ट दे रहे हैं या प्रयास कर रहे हैं उनको और उनके कलीग को, आपके कलीग को हेल्प हो सके। और मैं कोशिश करूंगा कि आपको जितना ज़्यादा हेल्प कर सकूं। बहुत बहुत धन्यवाद। और भी अगर कोई समस्या हो तो आप अपना कमेंट इस वीडियो में दे सकते हैं। और कोई भी क्वेरी हो कि और क्या साइट पे सजेशन देना है, कैसा और परफॉर्मेंस किया जाए जिससे कि आपका रिजल्ट और अच्छा बन सके, आप निसंकोच हमारे साइट पर या हमारे यूट्यूब इस चैनल पर अपना कमेंट जरूर दें, मैं उसका रिप्लाई दूंगा और आपका सॉल्यूशन निकालूंगा। ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपना